हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सब देख सकते हैं ये हमारी टाटा डंपर की सर्विस हो रही है। हमारे 5-6 डंपरों की एक साथ सर्विस आई थी, तो हमने बुला लिया है टाटा मोटर्स से ही डायरेक्ट उनकी डीलर टीम को। और ये आ चुके हैं अपनी वैन और अपने सामान मटेरियल और अपने मैकेनिक को ले गए, क्योंकि आज हमारे पास टाइम नहीं था कि हम अपनी 6 की 6 गाड़ियाँ भेज सकें। इस वजह से उनको ही बुला लिया है हमने। इनका बहुत ही अच्छा टेक्निकल सपोर्ट टीम है, बहुत ही अच्छा सर्विस है इनका। टाटा तो आप लोग जानते ही हैं, बेस्ट है इंडिया का सबसे, और प्रोडक्ट भी इनका अच्छा है, सर्विस भी बहुत अच्छी है। और देख सकते हैं इनके पूरे मैकेनिक वगैरह, इनकी पूरी टीम है। ये सर्विस वैन ये लेके हमारी साइड पे आ चुके हैं और ये कर रहे हैं हमारी गाड़ियों की सर्विस। देख सकते हैं इनकी पूरी टीम हमारी लगी हुई है। ये अभी हमारी नई गाड़ियाँ थी, इसलिए 6 गाड़ियाँ थी तो हमने बुला लिया। ओके फ्रेंड्स, थैंक यू फॉर वॉचिंग।